अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आया हूँ डेयरी फार्म पे। ये गाय और भैंसों का डेयरी फार्म है। यहाँ बहुत ज़बरदस्त सेटअप बना हुआ है। एक साइड पे शेड है जहाँ पे जानवरों को रखा जाता है और इनके सामने ये पाइप लगा के तो काफ़ी सारी जगह है, तकरीबन ये 10 से 15 कनाल है जहाँ जानवरों को खुला छोड़ दिया जाता है। तो इससे ये खुला छोड़ने से गाय और भैंसें जो हैं ये बीमार कम होती हैं और ये सेहतमंद रहती हैं। अगर आप भी यहाँ पाकिस्तान में डेयरी फार्मिंग करना चाहते हैं तो यहाँ डेयरी फार्मिंग का जो बिज़नेस है वो बहुत ही अच्छा और मुनाफा बख्श बिज़नेस है, लेकिन उसके लिए चंद बातें जानना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले तो आप 10 से 15 जानवरों से स्टार्ट करें और जानवर जो है देखभाल के अच्छे लेके आएँ। भैंसें तकरीबन 2 से 2.5 लाख के दरमियान आपको भैंस मिलेगी और 2 से 3 लाख के दरमियान आपको अच्छी गाय मिल जाएगी। जानवर जो भी आप लाएं नस्ली और अच्छे जानवर लाएं और उनके लिए जो आप बंदे रखें, जो मुलाज़िम रखें, वो भी आपके काबिल एतबार होने चाहिए। और ये ना हो कि जब आप कारोबार स्टार्ट करें और 2-3 महीने बाद ही कभी एक मुलाज़िम भाग जाए और कभी दूसरा भाग जाए, तो उससे आपको मसाइल पैदा होंगे। इसके बाद दूध की जो मार्केटिंग है वो भी अगर आप ख़ुद करें तो बहुत ही बेहतर है। आप अब यहाँ इस्लामाबाद में ये जिस फार्म पे मैं आया हूँ ये इस्लामाबाद में है। अगर आप डेरे से ही दूध आप बेचते हैं तो वो लोग आपसे 80 और 85 रुपए किलो के हिसाब से लेके जाएंगे। अगर आप ख़ुद जाके मार्केटिंग करते हैं और घरों में सप्लाई करते हैं तो वो दूध जो है वो 110 रुपए किलो आपको फ़रोख्त होगा। तो अगर आप दूध ख़ुद जो है वो घरों पे लगा लें और अपना एक बंदा रख लें, उसको बाइक लेके दे दें ताकि वो दूध की सप्लाई भी ख़ुद करे, तो उससे आपको और ज़्यादा मुनाफा होगा। इसके अलावा आपने ये देखना है कि एक जानवर जो है वो डेली अगर 500 से ज़्यादा उस पे ख़र्चा आ रहा है, 500 से 600 तक वो अगर चारा खा रहा है तो वो आप प्रॉफिट में जा रहे हैं। अगर वो इस कास्ट से ज़्यादा आपकी कास्ट चली जाती है तो फिर आपको उसमें लॉस होना शुरू हो जाता है। इसके अलावा आप कोशिश करें कि वहाँ कोई ज़मीन वगैरह रेंट पे ले लें जहाँ आप अपना चारा ख़ुद लगाएं। अगर आपका चारा भी अपना होगा तो उससे और ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा। अगर आप चारा बाहर से ख़रीद के उनको खिलाएंगे तो उसमें आपका प्रॉफिट कम होगा इसकी बनिस्बत के आपका अपना चारा हो। ये जिस फार्म पे आया हूँ ये देख सकते हैं आप, ये जो गायें हैं ये अभी ये जो फार्म है ये गाय का फार्म है। गायों को बाकायदा नंबरिंग की गई है और इनके लिए ये जो है ये मिल्किंग प्लांट है जहाँ ये लोग मशीनों से दूध निकालते हैं। ज़बरदस्त सेटअप है इनका। अगर आप भी डेयरी फार्मिंग करने के बारे में सोच रहे हैं तो कमेंट बॉक्स से जो भी कोई सवाल है आपका तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा आपको जवाब देने की। और इसके अलावा अगर आपको कोई जानवर ख़रीदने में मदद की ज़रूरत हो तो फिर भी आप कमेंट करें, वो भी मैं आपको इंशाल्लाह ज़रूर उसका जवाब दूँ।